नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल नया रोज में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि सर्दी के मौसम में सर्दी जुकाम से कैसे दूर आ जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको एक होममेड कफ सर्प बनाना सिखाऊंगा जिससे कि आप इन बीमारियों से दूर रह सके। चलो दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, अदरक को अच्छे से छीलिए। बिल्कुल साफ तरीके से अदरक को छीलना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो। उसको अच्छे से कसकर एक कटोरी के अंदर निकाल लेना है। अब उस अदरक को हम एक अलग से बर्तन लेते हैं, उसमें एक छलनी के अंदर कुछ अदरक को रखेंगे और उसका 1 टीस्पून हम जूस निकालेंगे। जूस आप 1 टीस्पून रख लीजिए नीचे और इसको प्रेस कर अदरक को छलनी में उसका जूस निकालिए, जैसे आप वीडियो में देख रहे हो, ठीक उसी तरह। अभी हमने 1 टीस्पून जूस अदरक का निकाल लिया है। तो देख लीजिए दोस्तों, इतना जूस एक कटोरी में हम रख लेंगे। अब हम इसमें क्या करेंगे, शहद लेंगे और शहद की 1 चम्मच टीस्पून जो जिसे हम कहते हैं वो हम इसके अंदर मिलाएंगे और उसको अच्छे से घोल लेंगे। इसको बिल्कुल अच्छे से घोलना है, गहराई से इसका गाढ़ा बनाना है हमें। जब ये अच्छे से गाढ़ा बन जाएगा तो ये आपका एक तरह से कफ सिरप तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इसको होममेड कफ सिरप है बिल्कुल, आप उसको सुबह शाम 1-1 चम्मच लीजिए। सुबह उठने के बाद और शाम को सोने से पहले लीजिए। आपको कभी भी खांसी जुकाम आदि की कोई शिकायत नहीं होगी। अगर फिर भी है तो प्लीज़ डॉक्टर से परामर्श लीजिए और अपना अच्छा इलाज कराइए। थैंक यू।